दोस्तों, एक महिला जब ट्रेन में अपने बच्चे को अपना दूध पिला रही थी, तब चार लड़के ने मिलकर किया कुछ ऐसा जिसे जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दरअसल एक महिला अपने छोटे से बच्चे को लेकर जनरल कोच में सफर कर रही थी और उस जनरल कोच में काफी भीड़ थी। भीड़ होने की वजह से महिला के पास आकर चार लड़के खड़े हो गए और वो महिला के साथ चिपकते ही जा रहे थे। मैं ऊपर वाले सीट पर बैठा था और लड़कों की सारी हरकतें देख रहा था। वह लड़के भीड़ का फायदा उठाकर उस महिला के साथ काफी बदतमीजी कर रहे थे, लेकिन सीधी सादी महिला होने की वजह से वह उनको कुछ नहीं कह रही थी। अब महिला का बच्चा रोने लगा और महिला डरी हुई किसी तरह साड़ी के पल्लू में छिपाकर अपने बच्चों को दूध पिला रही थी और बार बार किसी न किसी बहाने से वो लड़के उस महिला के दूध को छूने और पकड़ने की कोशिश कर रहे थे और डरी हुई महिला इन लड़कों से कुछ बोल भी नहीं पा रही थी, क्योंकि उसे अपने बच्चे का पेट भरना था। फिर जैसे स्टेशन आया, वहाँ पर ट्रेन का स्टॉपेज करीबन 10 मिनट का था। फिर मैं स्टेशन पर उतरा और वहाँ पर मेरे को आरपीएफ वाले मिले। फिर मैंने जाकर सारी बात बताई। फिर वो ट्रेन में गए और उन चारों लड़कों को वहाँ से भगाया और इस तरह करके महिला अब सुरक्षित अपने सफर कर पाई। क्या आपने ट्रेन में किसी का मदद किया है? कमेंट में यस या नो लिख